हेलो दोस्तों, आज हमारे पास एक एम्पलीफायर है दोस्तों। इसके प्रॉब्लम है, इसके अंदर फटी आवाज़ आ रही थी दोस्तों। हमने इसके अंदर एक प्रीसेट था जो कि 100 ओम का प्रीसेट था दोस्तों। चलिए मैं इसका आपको नंबर भी दिखा देता हूँ। देख सकते हैं 100 ओम का प्रीसेट था। इसको दोस्तों हमने यहाँ से निकाल लिया है। देख सकते ये इस जगह पर था, यहाँ से हमने इसको निकाल लिया है दोस्तों। मेरे पास ये प्रीसेट अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैंने 2 22 ओम का रजिस्टर दोस्तों सीरीज में कर यहाँ पर लगा दिए, जो कि हमारे प्रीसेट का इसके जो आधा होता है उतना वेरिएबल बन चुका है दोस्तों। अब ये बिल्कुल भी आवाज़ कम करने पे नहीं फटता है, देख सकते हैं दोस्तों। इसके हम आवाज़ को भी बढ़ाकर भी देख सकते हैं, जो कि अभी बिल्कुल भी क्लियर हो चुका है। मैं इसको मास्टर को कम कर लेता हूँ।